Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हेलो दोस्तों, MSR टेक यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आइए दोस्तों, मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूं एक जेनेरिक माइक की, जिसे आप अपने यूट्यूब चैनल पर, अगर आप यूट्यूब चैनल पे हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। वैसे आपका भी बहुत सारा इसका यूज़ है। चलिए दोस्तों, आज मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और रिव्यू बताने वाला हूं, और इसको मैं टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा, लाइव टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। चलिए दोस्तों, आइए दोस्तों, इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कैसा है। दोस्तों, मैंने इसको अभी पहले 2 मिनट हुआ फाड़ा हूँ, और इसमें मैं निकालता हूँ तो इसमें मेरा ये जेनेरिक माइक है जो मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है। और बस ये प्लास्टिक के पॉलीथीन में है। ये दोस्तों, इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कैसा दिखता है। दोस्तों, ये है एक जेनेरिक माइक। इसकी वायर की लंबाई 1 मीटर के लगभग, मतलब 1 मीटर है ये। और ये इसका माइक्रोफोन है जिससे आवाज़ इसकी रिकॉर्ड होती है। और ये इसका केबल, ये इसका पिन है जो 3.5 mm की, जो 3.5 mm की सिल्वर कोडिंग की है, जो आपके मोबाइल में आसानी से लग जाता है। इसकी वायर की लंबाई 1 मीटर की है। और ये क्लिप जो आप अपने शर्ट में लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, आप इसको टेस्टिंग करते हैं और देखते हैं कैसा ये दिखता है। दोस्तों, आप मेरी आवाज़ जो सुन रहे हैं इस वक्त, वो बिना माइक के है। अब मैं माइक को लगाने वाला हूं और देखता हूं और देखते हैं कि ये माइक की मेरी आवाज़ कैसी सुनाई पड़ती है। हेलो दोस्तों, अब मेरी आवाज़ माइक की है जो मैं माइक से बोल रहा हूं। आपको समझ में आ रहा होगा कि हमारी माइक की आवाज़ कैसी है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर कोई मिस्टेक दिखती है तो कमेंट में ज़रूर बताइए।